हेलो मिस्टर गोकुल जी, प्लीज पिकअप द कॉल। गोकुल जी, आप कहाँ पर हैं? आपका फोन की घंटी बहुत ही देर से बज रहा है। मिस्टर गोकुल जी, प्लीज पिकअप द कॉल। किसी को जरूरी बात करना है आपसे। मिस्टर गोकुल जी, प्लीज आप उनसे बातें कर लीजिए, वरना आपका फोन कट जाएगा। हेलो मिस्टर गोकुल जी, प्लीज पिकअप द कॉल, पिकअप द कॉल।